Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Itinamine Namaste Sarasvatiye Bhagavani Kuchare Nirvishesha Sunyavadi Paschate Sitaye Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. इसमें पाठ भेद है आत्मत्वात् भक्त वश्यत्वात् सत्य वाक्यात् स्वभावत किसी वैष्णव का जोड़ा हुआ है असली है भवती नाम वियोगो में नहीं सर्वात्मना क्वचित् यथा भूतानि भूतेषु खुम्बाय अग्निर्जलमहि तथा हम च मनः प्राण बुद्धिन्द्रियग्राश्रयः आत्मन्नेवात्मनात्मानम् श्रीजे हन्यनुपालये आत्ममायानुभावेन भूतेन्द्रियगुणात्मना आत्मज्ञानमयो शुद्धः व्यतिरिक्तो गुणान्वयः सुसुप्ति स्वप्न जाग्रद्भिः माया वृत्तिभिरीयते जिनेन्द्रियार्थं ध्यायेत मृषा स्वप्नवदुत्थितः तन्निरुन्ध्याद् इन्द्रियाणि निद्रः प्रत्यपद्यत भगवान का पत्र चल रहा है एतदन्तः समाम्नाय योगः सांख्यं मनीषिणां त्यागस्तपो दमः सत्यं समुद्रान्ता इवापगः जत्वहं भवतीनां वै दूरे वर्ते प्रियदृशां मनसः सन्निकर्षार्थम् मदनु ध्यान काम्यया यथा दूरतरे पृष्ठे मन आविश्य वर्तते स्त्रीलांचन तथा चेतः सन्निकृष्टे क्षिगोचरे मय्याविश्य मनः कृतस्नम् विमुक्ताशेषवृत्तिया अनुस्मरन्त्यो मां नित्यम् अचिरान् मामुपैश्यथ या मया क्रीडता रात्र्याम् वनेऽस्मिन् ब्रज आस्थितः
Alabdhirasaha kalyanyo Mahapur madvirja chintaya Shri Shuka Vacha Evam priyatama adhishta Akalya adhajajositaha Ta uchu ruddhavam pritaha Tatsam desagata smritihi Gopya uchuhu Dishtya hito hatah kamso Jadunam sanu godhakri Dishtyaptair labdha sarvarthai Usalyaste chito dhunam Kachid gada graja samya Karoti purayo sitam Pritim nasnigdha sabrila Haso darekshanarchitaha Katham rati viseshagyaha Priyascha varayo sitam Nanu badhyeta tadvakyai Vibhramaischanu bhajitaha Api smarati nah sadho Govindaha prastute kvachi Goshti madhye purastrinam Gramyaha svaira kathantare Tahakim nishah smarati yasu tada priyabhi Vrindavane kunkumud kund sasankaramye Reme kvanat charanu puraras gosthyam Asma-viridita manogya-katha kadachit Apyesyatihadasarha Taptaha-sakritaya-sucha Sanjeevayannu-no-gatrahi Jathendra Vanamam Budai Kasmat Krishna Ihayati Prapta Rajyo Hatahitaha Narendra Kanya Udvahya Pritaha Sarva Suhirvritaha Kimasma bhirvanauko bhi Anya bhirva mahatmanaha Shri pate rapta kamasya Kriyetarthaha kritatmanaha Param saukhyam hinairasyam Swairmyapyaha pingala Tajjanati namna krishne Tathapyasa durakyaya Ka utsaheta santyaktum Uttamasloka samvidam Anichatopi jasya shrihi Angarna chyote kvache Sarichaila banodesa Gao venu ramayime Samkarsan sahayena Krishrena charitah prabho
punah punah smarayanti nanda gopasutram vata Shri Niketai Stat Padkai Vismartum Naiva Shaknumaha Gatya Lalita Yodara Vasalilavalokanai Madhavya Gira Hitadhyaha Katham Tam Vismaramahe Hey Nath Hey Ramanath Vrajanarthartinashana Magnamuddhara Govinda Gokulam Vrijinalavar Aram Sakhyam Hinairasyam Swairilakpyaha Pingala Tajjanati Namnaha Krishne Tathapyasa Durathyaya Ka Utsaheta Santyaktum Uttama Shloka Samvidam Anichato Pijasya Shri Angana Chyavate Kvache Sari Chailavano Desha Gavo Venu Ravari Ne Sankarsana Sahayena Krishnena Charitah Prabhu Punah Punah Smarayanti Nanda Gopasutam Vata Sri Niketai Stad Padkaihi Vismartum Naiva Shaknumaha Gatya Lalita Yodara Asalilavalokanai Madhavya Girahitadhiya Katham Tam Vismaramahe Hey Nath Hey Ramanath Vrajanarthartinashana Magnamuddhara Govinda Gokulam Vrijinarnavat Param Sakhyam Hinairasyam Swairilapyaha Pingala Tajjanati Namna Krishne Tathapyasa Durathyaya Ka Utsahita Santyakta Uttama Shloka Samvidam Anichato Pijasya Shri Angana Chavate Kvache Sari Chailabana Desha Gavo Venu Ravayime Sankarsana Sahayena Krishnena Charitah Prabhu Punah Punah Smarayanti Nanda Gopasutam Vata Shri Niketai
श्रीनिकेतैस्तत्पदकैः विस्मर्तुं नैव शक्नुमः गत्या ललितयोदार हासलीलावलोकनैः माधव्या गिरा हृतधियः कथं तं विस्मरामहे। हे नाथ हे रमानाथ मग्नमुद्धर गोविंद गोकुलम ब्रजमालवा। उद्धव जी ने कहा कि हे सदा कल्याण स्वरूप गोपियों, आपकी कृपा से कुछ निवेदन कर रहा हूँ। मैं भगवान श्री कृष्ण का अंतरंग सेवक हूँ, कृपा करके भगवान अपना रहस्यमय कार्य हमसे कराते हैं। तो प्रियतम कृष्ण का आपको सर्वथा सुख देने वाला गोपनीय संदेश लेकर यहाँ आया हूँ, आप कृपया श्रवण करें। तो श्री भगवान वाच, श्री भगवान ने कहा है हे गोपियों, आपका वियोग किसी प्रकार से अल्प प्रमाण में भी मुझे नहीं है। कारण हे ब्रजनारियों, जैसे पंच भौतिक शरीरों में आकाश वायु अग्नि जल और पृथ्वी रहती है, इन पंच भौतिक देहों के ये पंचभूत आश्रय हैं, वैसे ही मैं सबकी आत्मा होने से मन प्राण बुद्धि इंद्रिय एवं गुणों का आश्रय हूँ। सबका समवायी कारण एवं निमित्त कारण मैं हूँ। ये शरीरों में पांच चीज लगे हैं, तो जब तक शरीर है तब तक पांचों का वियोग नहीं होता है। शरीर में मिट्टी रहती ही है, वायु रहता है, अग्नि रहता है, आकाश रहता है, सब भगवान कह रहे हैं। इसी तरह से मैं सबका निमित्त कारण भी हूँ, उपादान कारण भी हूँ, अतः मुझसे किसी का वियोग संभव नहीं है। विशेष करके आप लोगों के साथ तो मेरा कभी कोई वियोग नहीं है, किसी भी अवस्था में। भवती नाम वियोगों में नहीं सर्वात्मना, क्वचित मतलब किसी भी समय में किसी भी देश में आप रहें, मैं आपके साथ। जैसे घड़े में कुंभकार चक्र और मिट्टी आदि भिन्न पदार्थ होते हैं, वैसे ब्रह्मांड बनाने में मेरे लिए नहीं है। जैसे घड़ा बनाने में कुंभकार और चक्र चक्का और मिट्टी आदि पदार्थ की जरूरत पड़ती है, वैसे ब्रह्मांड बनाने में मुझे किसी की जरूरत नहीं पड़ती है। स आत्मानम स्वयं अकुरत स सर्वम अभवत, इस वाक्य का उल्लेख करते हुए भगवान कह रहे हैं कि मैं अपनी आत्मा में ही आत्मा रूप साधन से अपनी ही आत्मा की ही रचना करता हूँ, विसर्जन करता हूँ और पालन करता हूँ। ये सर्जन विसर्जन और पालन आदि मेरी माया के बल प्रमाण से सामर्थ्य से भूत इंद्रिय और गुणों द्वारा होते रहते हैं। संसार की रचना मैं करता हूँ, कहाँ करते हैं तो आत्मनि अपने में।
जैसे कोई घर बनाने के लिए भूमि चाहिए तो ऐसे ही कोई आश्रय चाहिए सृष्टि के लिए, पदार्थ कहाँ रखा जाए। तो भगवान कहते हैं कि आत्मनि, मैं अपने में ही बनाता हूँ और अपने से बनाता हूँ और अपने को ही बनाता हूँ। आत्मान सृजे सृष्टि करता हूँ, हनमी उपसंहार कर लेता हूँ और अनुपालय, मैं सृष्टि करता हूँ, पालन करता हूँ और संहार कर लेता हूँ। मैं अपनी माया के प्रभाव से, योग शक्ति के प्रभाव से आत्म माया अनुभावे न भूतेन्द्रिय गुणात्मना, मैं ही पंचभौतिक पदार्थ के रूप में हो जाता हूँ, इंद्रियों के रूप में और इंद्रियों के गुणों के रूप में, शब्द रूप रस आदि के रूप में। इस पर एक प्रश्न होता है कि जब आप ही ये सारी चीज़ें बने हैं तो तब तो आप कर्म में लिप्त हो जाते होंगे, आप पर प्रभाव पड़ता होगा माया का। तो कहते नहीं नहीं, आत्मा ज्ञानमय शुद्ध व्यतिरिक्त अगुणान्वय सुसुप्ति स्वप्न जागृत भी माया पृथ्वी रिये थे। आत्मा चिन्मय है, ज्ञानमय है और शुद्ध है, वो सर्वथा प्रकृति के पदार्थों से रहित है। भगवान ये भी कह रहे हैं कि ये सारे प्राकृतिक पदार्थ मेरे द्वारा उत्पन्न होते हैं, मुझ में उत्पन्न होते हैं, मैं ही उनके रूप में होता हूँ। और फिर कहते हैं नहीं, ये आत्मा व्यतिरिक्त है, माया के गुणों से परे है, अगुणान्वय, गुणों में अनुसूत नहीं है, गुण अलग हैं, आत्मा अलग है। सुसुप्ति स्वप्न जागृत भी माया पृथ्वी रियते, गोपी जनों को भगवान ने कहा कि ब्रह्म भाव से वियोग नहीं है, अब जीव भाव से भी वियोग नहीं है यह कहते हैं। जीव आत्मा ज्ञानमय है, शुद्ध है और देह आदि से व्यतिरिक्त भिन्न पदार्थ है, गुणों का आश्रित नहीं है, सुसुप्ति स्वप्न और जागृत के ये तीन माया की जो वृत्तियां हैं उनसे भी भिन्न है, फिर भी चैतन्य होने से ऐसा समझा जा सकता है। भगवान की इस फिलॉसफी को न समझने की जरूरत है और न समझ में आ रहा है। जिस मन से स्वप्न की भांति उपस्थिति मिथ्या रूपादि विषयों का चिंतन किया करता है, उन विषयों का ध्यान करने वाला मन, ये मन को अवश्य रोकना चाहिए, मन के साथ इंद्रियों का भी संयम करना चाहिए, जिससे आत्मा जागृत होकर मुझे प्राप्त कर सके। भगवान ये बता रहे हैं कि जिसे इंद्रिय के विषयों का ज्ञान होता है, व्यक्ति ध्यान करता है तो मृषा स्वप्न मधुत्थित, जैसे सपना में कोई चीज़ दिखाई देती है लेकिन सारी वस्तुएं मिथ्या होती हैं, इसी तरह से मन विविध प्रकार के विषयों का चिंतन करता रहता है, तो मन का निरोध करना चाहिए और इंद्रियों को भी रोकना चाहिए। तो प्रकट ऐसे देखने में लग रहा है कि भगवान ये कह रहा है कि आप मन से जो हमारा चिंतन कर रही हैं, ध्यान कर रही हैं, मैं बहुत सुंदर हूँ और मेरा बांसुरी बजाना और लीला करना, गोवर्धन धारण करना आदि, ये सब सपना जैसा है। भगवान ने नहीं बोल रहे हैं, यहाँ अनुवाद करने वाले ऐसा कहते हैं, सपना जैसा है। तो जैसे जग जाता है कोई व्यक्ति तो सपना टूट जाता है, इसी तरह से अपने मन को नियमित करो, बस में करो और ये सब ध्यान आदि करना छोड़ दो, संसार का मेरा चिंतन करो। इसका अर्थ है कि भगवान का चिंतन करना ये माया की वृत्ति नहीं है। कुछ लोग कह देते हैं कि गो गोचर जहाँ लगी मन जाई सो सब माया जानो है,
आँख जहाँ तक जाती है, कान जितना शब्द सुनता है और मन जहाँ तक जाता है, ये सब माया के उत्पादन, माया के विकार। लेकिन भगवान अद्भुत ढंग से प्रवचन कर रहे हैं कि मन का नियमन करना चाहिए। तो वास्तव में ये गोपीजनों को नहीं सिखा रहे हैं, एक सामान्य जीवों को, साधकों को सिखा रहे हैं कि अपने मन को सांसारिक विषयों से हटाना चाहिए। भगवान में मन लगाना यही समस्त साधन की सफलता है। मन मना भाव, भगवान कहते हैं कि मुझ में मन लगाओ। इसका अर्थ है कि भगवान का शरीर, भगवान की लीला, ये सब माया से परे हैं। और फिर भगवान कहते हैं, एत दंत समामनायो योग सांख्य मनीषिणा त्यागस तपो दमह सत्यम समुद्रांता ही वापगा। और मन को बस में कर लेना समस्त साधनों का यही अंत है। जैसे नदियां चारों ओर से बह करके अंत में समुद्र में समा जाती हैं, चित्तवृत्ति को हटाकर चारों ओर से हम मुझ में लगा देना, यही है तपस्या का फल। और यह है शास्त्रों का निर्णय, अष्टांग योग का भी यही फल है और ज्ञान योग का भी यही फल है। त्याग, तपस्या, इंद्रिय संयम, सत्य, सबका यही फल है। मन को बस में करना, मन को रोक लेना। जिस मन से स्वप्न की भांति उपस्थित मिथ्या रूपादि विषयों का चिंतन किया जाता है, उन विषयों का ध्यान, उस विषयों का ध्यान करने वाला मन को अवश्य रोकना चाहिए। मन के साथ इंद्रियों को भी संयम करना चाहिए, जिससे आत्मा जागृत होकर मुझे प्राप्त कर सके। साधनों का उपदेश करने वाला वेद, यम आदि का उपदेश देने वाला योग और तत्व का चिंतन करने वाला सांख, त्याग की सूचना करने वाला संन्यास, वानप्रस्थियों के लिए कहा गया तप, इंद्रियों का दमन, ब्रह्मचारियों के लिए वेदाध्ययन रूप सत्य, इन सब का अंतिम फल विषयों के लिए मन संयम ही है। जैसे नदियाँ जाकर अंत में समुद्र में ही मिल जाती हैं, वैसे इन सब साधनों का परम फल मनोनिग्रह ही है। तो गोपी जन कहती हैं, मान लीजिए कहे भगवान से कि हमारा मन तो पहले से ही आप में लगा हुआ है, पहले से ही लगा हुआ है, तो आप यहाँ से दूर क्यों चले गए। गोपियों के इस प्रश्न का अनुमान करके भगवान पत्र में लिखे हैं कि जो मैं तुम लोगों से दूर आ गया हूँ, जब तो हम सब भवतीना में दूरे बढ़ते प्रिय दिशा, तुम्हारे आँखों का तारा अर्थात तुम्हारे आँखों के लिए परम प्रिय मैं, जो तुम्हारे आँखों से दूर आ गया हूँ, तो इसी के लिए कि मन से निकटता प्राप्त करने के लिए, आँख से दूर हो गए हैं। और मनसः सन्निकर्षार्थम, मन से निकाय नैकट्य प्राप्त करने के लिए थे। गोपीजनों का मन या मेरा मन, दोनों की बात भगवान कह, मनसः सन्निकर्षार्थम मदनु ध्यान काम्य। हे गोपियों, आपका मैं अत्यंत प्रिय हूँ, आपकी नज़रों से दूर रहा हूँ। इसका यह कारण है कि आपके मन को मेरी तरफ खींच लूँ, इसका यह फल होगा कि आप निरंतर ध्यान करती रहें। प्रियतम विदेश में हो, अत्यंत दूर हो, तब स्त्रियों का मन जैसा वैसे पति में रहता है, ऐसा पति अगर साथ में रहे तो मन नहीं रहता है। ये भगवान अजीब सिद्धांत कह रहे हैं। यथा दूर चरे प्रेष्ठे मन आविश्य वर्तते, स्त्रीणाम न च तथा चेत सन्निकृष्टे क्षि गोचर। जब अपना प्रियतम दूर रहता है
तब स्त्रियों का मन जैसे आविष्ट रहता है उसमें, वैसे निकट रहने पर नहीं होता है। निकट रहने पर तो लोग झगड़ा ही होता रहता है, यही कहने का आशय। स्त्रीणाम चेतः, स्त्रियों का मन जथा दूर चरे पृष्ठे आविश वर्तते तथा न सन्निकृष्टे अक्षिगोचरे, जब वो सामने रहता है आँखों के सामने और निकट बिल्कुल, तो वैसा मन का आवेश नहीं रहता है। जब प्रियतम दूर हो जाता है तब तो मन आविष्ट होकर के रहता है। ये स्त्रियों का स्वभाव है भगवान का है। तो प्रकट अर्थ तो ये हुआ कि जब मैं ब्रज में था तो रोज आप लोग झगड़ा ही करती रहती थी, माखन खाने पर माँ से शिकायत करती थी, और दान घाटी में गोवर्धन जी के घाटियों में जब मैं दान मांगता था तो देती नहीं थी, रोज झगड़ा होता रहता था। इस सुनने में कुछ अर्थ लगेगा, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है। गोपियों का मन कहाँ बाकी था कि भगवान स्पेशल अपने में लगाना चाहते हैं, पहले से ही पूर्ण आवेश था। लेकिन भगवान सामान्य सिद्धांत की बात कह रहे थे, दूर होने से प्रेम बढ़ता है, निकट रहने से नहीं बढ़ता। ये कहावत कहते हैं, तीन दिन पहुना एकरा बाद केहू ना, केहू ना मतलब कुछ नहीं, और केहू ना मतलब हाथ से मारना है ना। स्वभाव है, अगर पति हमेशा साथ रहे आँख के सामने ही तो उतना प्रेम नहीं होता, दूर चला जाता है तब फोन चालू होता है। इस स्वभाव भगवान बता रहे हैं स्त्रियों का। निकट में रहने पर तो इस खुद पत्नी कहने लगती है, तुम यहाँ क्यों हो, जाकर कमाना चाहिए ना, कैसे घर चलेगा। वो सही ही बोलती है, लेकिन दूर हो जाने पर बहुत प्रतीक्षा होती है। स्त्रियों का स्वभाव है, तो तुम लोग भी एक स्त्री हो, अतः मैं दूर हो गया, प्रेम बढ़ाने के लिए दूर हुआ। वाह, कृष्ण के पास रहने पर प्रेम घटता थोड़े है, कृष्ण के पास रहने पर और प्रेम बढ़ता है। इस सांसारिक स्थिति को भगवान बता रहे हैं कि आपका प्रेम बढ़े और मुझ में चित्त लगा रहे, इसके लिए मैं आपसे दूर हुआ। मैयावेश मन कृतस्नम विमुक्ता से वृत्तिजत अनुस्मरण त्यो माम नित्यम अचिरान माम अवाप्य था। इस तरह से मुझ में मन लगा करके मेरे लिए रोती रहोगी, तब बहुत शीघ्र ही तुम मुझे प्राप्त कर लोगी। भगवान कहते हैं कि हे गोपियों, यदि आप सब प्रकार के विषयों की दस एकादश द्वादश प्रकार की वृत्तियों से रहित संपूर्ण विशुद्ध मन मुझ में लगा कर नित्य मेरा स्मरण करते रहेंगे तथा तब बिना विलंब मुझे प्राप्त करो। निकट से चले गए दूर और दूर से मिलने का उपाय बता रहे हैं। भगवान चैतन्य महाप्रभु इस रस को बहुत पसंद करते थे। भगवान श्री कृष्ण का दो तरह से भजन होता है, विप्रलंब और संभोग। संभोग का मतलब होता है भगवान के साथ रहना, देखना,